नमस्कार, जय हिंद, जय सिया राम मेरे देशवासियों। आप देख रहे हैं वशिष्ठ न्यूज विक्की वशिष्ठ के साथ। ये वीडियो पर्वत गांव सूरत शहर का है। इस वीडियो में देखा जा रहा है जिस प्रकार से ये बारिश का जल का जमाव होने के कारण पर्वत गांव में बाढ़ आने की संभावना है। फिर ऐसे ही खबरों के साथ मिलेंगे मेरे देशवासियों। तब तक के लिए जय हिंद, जय सिया राम, वंदे मातरम। आप देखते रहें वशिष्ठ।